हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर पूनम। आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूं होम्योपैथिक कफ सिरप के बारे में। अगर आपको ड्राई कफ है या वेट कफ है या गले में खराश है या सांस लेने में दिक्कत सी हो रही है या कुछ निगलने में दिक्कत सी हो रही है, तो इन सभी केसेस में आप ले सकते हो होम्योपैथिक कफ सिरप स्टोबल। इसको अगर आप बच्चों को दे रहे हो तो आपको इसको 1 टीस्पून दिन में 3 बार, और अगर बड़े ले रहे हैं तो 1 टेबलस्पून दिन में 3 बार। ये बहुत ही अच्छी काम करती है। थैंक यू। अगर इस वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए।